الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله بالناس لرؤوف رحيم وقال الله تبارك وتعالى والذين آمنوا أشد حبا لله صدق الله مولانا العظيم میرے بزرگو میرے دوستو اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو بدن کے اندر بہت تیری نعمتیں بہت تیرے اعضاء عطا فرمائے ہیں ہر عضو اپنا کام کر رہا ہے ہاتھ پکڑنے کا کام کر رہے ہیں آنکھ دیکھنے کا کام کر رہے ہیں کان سننے کا کام کر رہے ہیں دماغ سوچنے کا کام کر رہا ہے اور دل جو ہے وہ محبت کا کام کر رہا ہے اس لیے کہ دل جو بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے محبت کے لیے بنایا ہے دل بہر محبت ہے یہ میرے اور آپ کریں کہ ہم دل میں کس کی محبت پیدا کرتے ہیں اس لیے کہ دل اللہ نے ایک ہی دیا ہے اور ایک ہی کی محبت کے لیے دیا ہے دل ایک ہی دیا ہے اللہ نے اور ایک رب کی محبت کے لیے دل عطا فرمایا ہے کہ اس دل میں اللہ کے علاوہ ہم کسی کی محبت پیدا نہ کریں اس لیے تو قرآن کریم کی وہ آیت ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں کہ میں نے تمہارے جان اور مال کو جنت کے بدلے میں خرید لیا ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دل نہیں خریدا یہ تو بہت بڑی چیز ہے فرمایا میرے بندے دل تو وقف کی جائیداد ہے اور وقف کی جائیداد کا بزنس خرید و فروخت نہیں ہوتا دل تو میں نے میرے لیے بنایا ہے اور میں نے تیرے دل میں ودیت کی میں نے تیرے بدن میں ودیت کیا ہے یہ تو وقف کا مال ہے یہ تو میرا مال ہے اس میں کوئی خرید و فروخت ہوتی نہیں ہے تو دل اللہ نے اپنی محبت کے لیے بنایا ہے اب انسان پر ہے کوئی مکان ہوگا اس میں یا تو تاریکی ہوگی اندھیرا ہوگا اگر لائٹ چالو کرو گے تو روشنی ہوگی دونوں میں سے کوئی چیز ضرور ہوگی دل میں بھی اگر اللہ کی محبت پیدا کریں تو اللہ کی محبت ہوگی اور اگر اللہ کی محبت پیدا نہ کرے تو دنیا کی خواہشات دنیا کے مال دنیا کی چیزیں اور دنیا کے لوازمات ان ساری چیزوں کی محبت کوٹ کوٹ کا دل میں بھر جائے گی اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کا جو مہینہ دیا ہے جناب غور کرے کہ یہ رمضان کا مبارک مہینہ اور رمضان کی راتیں اللہ تعالیٰ نے اسی لیے عطا فرمائی ہے کہ میرے بندے میرا اور تیرا کانٹیکٹ جو ہے میرا اور تیرا رشتہ جو ہے وہ کافی کمزور ہو گیا ہے کتنا کمزور ہو گیا ہے اتنا کمزور ہو گیا ہے اللہ تعالیٰ یہ مبارک راتیں اور مبارک دین جو اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں تاکہ میرے بندے واپس میرا اور تیرا رشتہ مضبوط ہو جائیں میری اور تیری محبت کی جو کمی ہے یہ رمضان کے مہینے میں دور ہو جائیں اس لیے اللہ یہ مبارک راتیں اور مبارک دین جو عطا فرماتے ہیں اس لیے آپ فرمائیں کہ عام طور پر بندے اور اللہ کے تعلق کے درمیان میں جو چیز
रुकावट डालती हैं ये शैतान है या नफ्स है, दो चीज़ें हैं। अल्लाह ने दोनों चीज़ों का रमज़ान में इलाज कर दिया कि मेरे बंदे जो मेरी और तेरे ताल्लुक और मजबूत मेरे और तेरे ताल्लुक में जो चीज़ मजबूती पैदा करने में कमजोरी पैदा करती है, अल्लाह ने शैतान को भी कैद कर दिया। और नफ्स को देखो दिन भर भूखा रखा, अल्लाह नहीं चाहता कि मेरे बंदे को भूखा रखे, अल्लाह ने दिन भर भूखा रखा, अल्लाह ने रात में तरावी के लिए खड़ा किया, इसलिए कि नफ्स बेदार होने से और भूखा रहने से नफ्स कमजोर हो जाता है। इसलिए तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसके पास निकाह की इस्तेताद हो तो निकाह करें, अगर निकाह की इस्तेताद न हो और गुनाह में मुब्तला होने का खतरा है तो अल्लाह के नबी ने फरमाया फल यसूम, रोजा रखो। इसीलिए हुक्म दिया कि इससे नफ्स कमजोर होता है। तो जो दोनों चीजें अल्लाह और बंदे के रिश्ते में रुकावट डाल रही थी, अल्लाह ने दोनों चीजों को रमजान में कमजोर कर दिया ताकि मेरे बंदे मेरा और तेरा रिश्ता जो है वापस मजबूत हो जाए। शेख अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह, आप सबने नाम सुना होगा, बहुत बड़े आदमी है। एक मरतबा अल्लाह को गवाह बनाकर यह कह रहे हैं, हालांकि इनका जुमला भी काफी था कि अल्लाह तू गवाह है कि तूने मुझे 73 इयर्स की उम्र में आज पहुंचा हो, मैंने अपनी 73 इयर्स की उम्र में, तू इस बात पर गवाह है कि मैंने तेरे अलावा किसी की मोहब्बत कभी दिल में नहीं समाई है, सिर्फ तेरी मोहब्बत मेरे दिल में है। अब अंदाज लगाए कि इतना बड़ा आदमी कह रहा है कि 73 इयर्स में अल्लाह तेरे अलावा किसी की मोहब्बत मेरे दिल में आई नहीं है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक मरतबा अल्लाह ताला से कह रहे हैं कि मूसा मैं तेरे साथ तेरे घर में रहना चाहता हूं। मूसा बहुत बड़े आदमी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से बहुत बातें करते थे, फरमाया मूसा मैं तेरे साथ तेरे घर में रहना चाहता हूं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सद्दे में गिर पड़े और रोते रोते कहते हैं रब तेरी जात तो लामहदूद है, तो कैसे मेरे घर में समा पाएगा और मेरे घर में रह पाएगा। अल्लाह ने फरमाया मूसा अनजली सुमन जकरनी, अनजली सुमन जकरनी, मूसा जो मेरा याद मुझे याद करता है मैं उसके साथ होता हूं चाहे वो कहां भी होता है। मन कान लिल्लाहि कान अल्लाहुला, जो मुझे याद करता है मैं इसको नहीं भूलता, मूसा तो मुझे याद करता है तो मैं तेरे साथ तेरे दिल में होता हूं। तो सबसे पहला काम आज जो रमजान की जो रातें दिया है नहीं, ये दीन जो दिए हैं नहीं, अल्लाह ने अपना रिश्ता मजबूत करने के लिए दिया है कि मेरे बंदे मेरे साथ रिश्ता तेरा मजबूत हो जाए। और अल्लाह से रिश्ता मजबूत होगा तो अल्लाह दुनिया की हुकूमतें मेरे और आपके कदमों में डालेगा, दुनिया की चीजें अल्लाह कदमों में डालेगा। आप गए होंगे अगर समरकंद तो आपने देखा होगा कि तैमूरलंग की वहां कब्र है, वो जमाने का बादशाह। मेरा समरकंद जाना हुआ तो देखा कि तैमूरलंग की कब्र है लेकिन उससे ऊपर किसी की कब्र है, तो हमने गाइड से पूछा कि ये कब्र किसकी, कहा कि ये तैमूर के शेख हैं, ये इनके शेख हैं जिनसे मुरीद थे। फरमाया कि इन्होंने दुआ दी थी कि अल्लाह तुझे फातेह आलम बनाए, तो तैमूर ने मौत के वक्त ये वसीयत की थी कि मुझे अपने शेख के कदमों में मेरी कब्र डाल देना और किसी जगह पर न डालना। मालूम भी होता है मन कान लिल्लाही, जो अल्लाह का हो जाता है अल्लाह हुकूमतों को भी तुम्हारे कदमों में डालता है। लेकिन अल्लाह से ताल्लुक तो हम मजबूत करें, अल्लाह ताला से रिश्ता तो हम मजबूत करें। अल्लाह से रिश्ता मजबूत होगा तो फिर हाल हमारा यह होगा कि अल्लाह से हम बातें ऐसी करेंगे कि जैसे एक इंसान से हम बातें करते हैं, लेकिन हमारा रिश्ता तो अल्लाह की जात से मजबूत है। और एक बात याद रखे, वो बड़ा कदरदान है। दुनिया तुम्हारी कदर करे ना करे, वमा कदरुल्लाह हक कदरी, वो रब बड़ा कदरदान है और इतना कदरदान है कि ऐसी कदर कोई नहीं कर पाएगा। उसके लिए छोटा मोटा अमल और छोटी मोटी नेकी इखलास के साथ हम करके तो देखें उस रब को राजी करने के लिए। अल्लाह ताला कुरान करीम में भी फरमाता है इन्नी लाउजीउ अमला आमिलिन मिनकुम मिन ज़करिन अव उनसा, मेरे बंदे मैं तेरा कोई अमल जाई नहीं होने दूंगा, तेरा छोटा अमल होगा तेरा बड़ा अमल होगा। मेरे बंदे
दुनिया तेरे अमल की और तेरे काम की कदर करे का न करे, दुनिया में जिसको राजी करने के लिए कभी हम 40-50 साल गंवा देते हैं, लेकिन एक मर्तबा उसके मिजाज के खिलाफ कोई काम हो जाता है फौरन ये कह देते हैं तूने मेरे लिए क्या किया है। ये दुनिया का हाल है और रब का हाल है, मेरे बंदे मैं तेरा कोई अमल जाय नहीं करूंगा। इन्नी लाउदी अमल आमिल मिनकुम मिन ज़करिन अव उनसा। वो इतना प्यारा रब और वो इतना कदरदान रब है मेरा और आपके अमल का कि अगर बड़ी मोटी सी मिसाल दुनिया के, अगर आप किसी एमएलए के पास चले जाए, एक कागज तैयार किया एमएलए से आपको सिग्नेचर करानी है, किसी कलेक्टर मामलतदार के पास चले जाए, कोई बड़े ऑफिसर के पास चले जाए, आपने बड़ी मेहनत से कागज तैयार किया, एक मर्तबा रिजेक्ट किया, दूसरी मर्तबा तीसरी आपने तैयार करके ले गए, इसने चेक करते करते ये कहा कि इसमें फुलानी भूल है, आपकी मिस्टेक हो गई है, तो फरमाइए मिस्टेक जो हो गई है इसको पहले स्वाप उसको सही करके लाओ, इसको पहले दुरुस्त करके लाओ। अगर आप इस एमएलए से यह कह दे कि साहब आप ही जरा दुरुस्त करके सिग्नेचर कर दो, आप ही सुधार लो इसको, आप ही बताए कि क्या वो सुधारेगा, वो फौरन शायद आपका कागज फाड़ दे लाके मिस्टेक टू करके आया और तेरी मिस्टेक को मैं सुधारूं और उस पर सिग्नेचर करूं। लेकिन वह अहकमुल हाकिमीन, आप गौर करें मेरे और आपके अमल का इतना कदरदान है, इतना कदरदान है। मेरे बंदे तू मस्जिद में आ गया मुझे याद करके, तू नमाज में आ गया मेरे बंदे, कभी तेरी नमाज में गफलत तुझसे हो गई, तू नमाज पढ़ रहा था 4 रकात तुझे याद नहीं रहा, मैंने 3 पढ़ी के 4 पढ़ी, मैं 2 पढ़ रहा हूं कि 3 पढ़ रहा हूं, अगर तू भूल गया नमाज में, अगर दुनिया का कोई आदमी होता हमें मारकर फेंक देता कि तेरी ऐसी नमाजों की जरूरत नहीं है, लेकिन वो अहकमुल हाकिमीन मेरे और आपके अमल का इतना कदरदान है। मेरे बंदे अगर तुझसे भूल हो गई मैं तेरी भूल वाली नमाज भी कबूल कर लूंगा, सिर्फ तू ध्यान दे दे तूने 3 पढ़ी है कि 4 पढ़ी, तेरा माइंड किस तरफ जा रहा है, गालिब गुमान क्या है। अगर तेरा गालिब गुमान यह है कि मैंने 2 पढ़ी है, वहीं से शुरू कर दे। तेरा गालिब गुमान यानी 70% 80% 90% तेरा जहन किस तरफ जा रहा है, गालिब गुमान का मतलब यह है। अगर 70-80% तेरा गुमान यह है कि मैंने 3 पढ़ी है, मेरा रब कहता है कि 3 से शुरू कर देना। मेरे बंदे ये तेरी नमाज में मैं कबूल कर लूंगा, मैं ये नहीं कहूंगा कि तेरी गफलत वाली नमाज मुझे नहीं चाहिए, तेरी भूल को मैं दुरुस्त कर लूंगा। वमा कदरुल, वो बड़ा कदरदान है, लेकिन हम उस रब से अपना ताल्लुक मजबूत करके तो देखे। अगर आप किसी ऐसी जगह पर चले गए आपको किबला नहीं मालूम कि किबला किस तरफ है, मुझे किस तरफ नमाज पढ़नी है, आपके पास फोन भी नहीं, फोन है तो उसकी बैटरी डाउन हो गई, आप कोई है भी नहीं कि आपको बताए कि किबला किस तरफ है। इस मौके पर आपने शरीयत ये कह रही है मेरे बंदे तू तेरा माइंड दौराना कि किस तरफ किबला है, तेरा माइंड ये कह रहा है कि इस तरफ किबला है तो उसी तरफ नमाज शुरू कर देना, तेरा माइंड ये कह रहा है कि किबला इस तरफ है तो इसी तरफ नमाज शुरू कर देना, जिसको शरीयत में तहरी कहते हैं, सोचो और सोच कर तेरा दिमाग जिस तरफ कहता है उसी तरफ नमाज शुरू कर लेना। अगर आपने 2 रकात नमाज पढ़ ली इस तरफ, 2 रकात के बाद किसी साहब ने बतलाया कि मल साहब किबला इस तरफ नहीं है, किबला तो इस तरफ है, अल्लाह कहता है मेरे बंदे मैं तेरे अमल को जाहिर नहीं करूंगा, तूने 2 रकात पढ़ी है वो भी कबूल कर लूंगा, क्या है तूने गहरे किबला की तरफ 2 रकात पढ़ी है तो नमाज ही में घूम जाना, नमाज तोड़ मत देना, 2 रकात इस तरफ पढ़ी है तो 2 रकात नमाज ही में घूमकर इस तरफ पढ़ लेना, तेरी पहली 2 रकात गहरे किबला की तरफ पढ़ी वो भी कबूल कर लूंगा और 2 रकात तूने किबले की तरफ पढ़ी है वो भी कबूल कर लूंगा। ये रबिन्नी लाउदियो अमल आमिल मिनकुम मिन ज़करिन अव उनसा। वो मेरा कोई छोटा अमल बड़ा अमल कभी अल्लाह जाय नहीं करता, अल्लाह बड़ा कदरदान है, लेकिन उस रब से हमारा आज सबसे ज्यादा जो कमजोरी है, हमारा और रब का रिश्ता कमजोर हो गया, बहुत ज्यादा कमजोर, इतना आज दुनिया हालात की जो शिकायत कर रही है, हालात पर हालात पर हालात की शिकायत कर रही है, लेकिन हमने कभी हालात का हल तो देखा कि हमारे हालात का हल क्या है, हमारी परेशानियों का हल क्या है, हमारे मसाइब का हल क्या है, हमें कभी इसको गौर किया। अल्लाह ताला कुरान करीम में जगह जगह पर हमारे परेशानियां और हालात और मसाइब का अल्लाह ताला हल बता रहे हैं हमें,
मैं सिर्फ शिकायत कर रहा हूं अपने हालात की, लेकिन अल्लाह बरकत हमारे हजरत जी वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह मदरसे सहूलतिया में मक्कतुल मुकर्रमा में पहुंचे। उस वक्त शायद मुल्कों के लोग वहां जमा थे, बहुत बड़ा मजमा था। हिंदू मुसलमानों के हालात पर गुफ्तगू कि आज मुसलमान कमजोर हो गया है, उसकी जो पोजीशन है दुनिया में कमजोर हो रही है। किसी ने कहा मुसलमान कम है, किसी ने कहा मुसलमानों के पास माल कम है, किसी ने और कहा मुसलमानों के पास ताकत कम है। बहुत कुछ लोगों ने बातें बताई। हजरत जी वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बैठ ये कहा, लोगों ये तुम्हारे दिमाग का धोखा है, मुसलमान बड़ी तादाद में है, 313 थे बदर में, अल्लाह ने उनको कामयाब किया, आज तो 3 करोड़ों की ज्यादा है, वो तो 313 थे। कमजोरी हमारी इल्लत नहीं है, माल उस वक्त तो मुसलमानों के पास खाने के फाफे थे, आज तो अल्लाह ने बड़ी दौलतों से नवाजा है। हजरत जिमा इल्लिया साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया, मुझे सबसे ज्यादा मुसलमानों के जो हालात की तब्दीली की वजह नजर आ रही है कि मुसलमान तेरा ताल्लुक अल्लाह की जात से कमजोर हो गया, तेरा यकीन कमजोर हो गया है, तेरा तवक्कुल अल्लाह की जात से कम हो गया है, और इसकी बुनियाद पर तो हालात का शिकार है। मालूम यह होता है कि हमें अल्लाह की जात से ताल्लुक हमारा मजबूत करना है, और ये मुबारक रातें और दीन अल्लाह इसीलिए दे रहे हैं। और अल्लाह बड़ा कदरदान है, मैंने अभी कहा अल्लाह एक अमल, अल्लाह एक हालात लाते हैं, एक परेशानी कभी लाते हैं, अल्लाह एक मुसीबत लाते हैं। आप तजर्बा कर ले, सही माने में अगर आप सब्र कर लोगे इन हालात पर, परेशानी पर, अल्लाह एक तकलीफ पर 10 आसानियां देता है, वो रब है। लेकिन शिको शिकायत ना करें, जो जुमले ना बोले कि जिसकी बुनियाद पर अल्लाह नाराज हो जाए, सब्र कर ले। कभी बीमारी आ गई, कभी कोई हालात बिजनेस पर आ गए, कभी मेरी दुकान फैक्ट्री पर हालात आ गए, तो कभी बेसब्री का जुमला ना बोले, सब्र से काम कर ले। ए अल्लाह, आज तक तो सालों से मुझे दे रहा था इसी दुकान से, इसी फैक्ट्री से, इसी जॉब से दे रहा था, अल्लाह कुछ हालात आ गए, तू ही रब है रिस्क देने वाला, अगर सब्र से काम लोगे मेरा रब एक शक्ति पर 10 आसानियां देगा। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर हालात आए, कुरान करीम में अल्लाह ताला ये जो नकल कर रहा है कोई टाइम पास की किताब तो है नहीं। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को शैतान कहने लगा कि अल्लाह तेरा अय्यूब जो तेरी इबादत कर रहा है, तूने इसको माल भी दिया, बागात भी दिए, औलाद भी दी, बहुत कुछ दिया है, वो तेरी इबादत नहीं करेगा तो और क्या करेगा, अगर इससे पास से ये नेमतें छीन ले फिर देखो कि तेरा अय्यूब तेरी इबादत कैसे करता है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम नबी है इतने बड़े, लेकिन अल्लाह ताला ने हालात में डाले, अल्लाह तो जानता था फिर भी अल्लाह ने हालात में डाले, माल भी ले लिया, औलाद भी ले ली, बीमा सेहत भी ले ली, सारी चीजें लेकर एक वीराने में पड़े हुए हैं, सिर्फ जबान काम कर रही है, जबान के अलावा कोई उस वक्त काम नहीं कर रहा हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का। यहां तक के शैतान बहुत करीब गया और कहने देखने लगा कि अय्यूब तो अब भी कुछ जबान से बोल रहा है, सिर्फ जबान सलामत है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम कह रहे थे, अल्लाह अल्लाह सारे आजा ले लिए, सारा माल ले लिया, सारी औलादे ले ली, ये तो तेरी नेमतें थी, मुझे इस पर कोई शिको शिकायत नहीं है, लेकिन अल्लाह इस जबान को सलामत रखना, इस जबान को सलामत रखना, ताकि इस जबान से मैं तुझे याद तो करता रहूं, मैं तुझे याद तो करता रहूं इस जबान से, इस जबान को सलामत रखना। यहां तक कि अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरे अय्यूब तूने सबर किया तो सबर पर एक नहीं, जितनी नेमतें मैंने तुझसे ली थी उससे दुगनी नेमतें मैं तुझे अता करूंगा। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, वहबना लहुम अलहु वमिसलाहुम माहुम रहमतम मिन्ना वज़िक्रा लिउलिल अलबाब। अल्लाह कहते हैं तेरे कि मैंने नेमतें ले ली लेकिन उससे दुगनी नेमतें। कुरान करीम में अल्लाह फरमाते हैं, वहबना लहु अलहु वमिसलाहुम माहुम रहमतम मिन्ना वज़िक्रा लिउलिल अलबाब। मेरे अय्यूब को मैंने सारी नेमतें अता फरमा दी। अल्लाह फरमाते हैं, वमिसलाहुम माहुम रहमतम मिन्ना वज़िक्रा लिउलिल अलबाब। अल्लाह फरमाते हैं, अकलमंदो मेरे अय्यूब का वाकिया हम सब के लिए नसीहत नामा है। और कितनी कदर फरमाई अल्लाह ने, नेमतें तो सारी दे दी। अल्लाह ताला आगे कुरान करीम में फरमाते, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बाद में वज़कुर अब्दना अय्यूब, जगह जगह पर अल्लाह जिक्र कर रहे हैं। आगे अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं, इन्ना वजदनाहु साबिरा निअमल अब्द इन्नहु अवाब।
अल्लाह ने फरमाया कि मेरे अय्यूब को मैंने साबिर पाया, बेहतरीन मेरा बंदा है और अल्लाह की तरफ रुजू होने वाले बंदों में से है मेरे अय्यूब। दुनिया में कयामत तक जब तक कुरान पढ़ता जाएगा, कयामत तक तेरी तारीफ कुरान में होती रहेगी। और जन्नत में भी अगर कुरान पढ़ा जाएगा, जन्नत में भी अय्यूब तेरी तारीफ होती जाएगी, इसलिए कि तूने मेरे हालात पर सब्र से काम लिया। अल्लाह ने हालात डाले, अल्लाह एक हालात पर सब्र करोगे 10 आसानियां देगा, वो बड़ा कदरदान है। लेकिन हम कदर करते तो देखे, सही माने में अल्लाह से ताल्लुक होगा, मेरा रब तुम जमीन पर बोलोगे नहीं उससे पहले आसमानों से तुम्हारी कबूलियत के फैसले फरमाएगा, उस रब से ताल्लुक तो हम जोड़े। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु सफर करके जा रहे हैं मक्कतुल मुकर्रमा से मदीनतुल मुनव्वरा की तरफ, रास्ते में देखा कि अकेले हैं, चौदहवीं रात का चांद चमक रहा है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को उस वक्त चौदहवीं रात का चांद देखकर मदीने के चांद याद आ गए, यानी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत उमर ने किया दुआ मांगी, दुआ मांगे, अल्लाहुम्मा रज़क़नी शहादतन फी सबीलिक वजअल क़ब्री फी बलदि हबीबिक, ए अल्लाह मुझे शहादत की मौत अता फरमा और मेरे महबूब के शहर में मेरी कब्र बना दें। अल्लाह कैसी कदर फरमा रहे, अल्लाह ताला दुआ की तो जाहिर सी बात है कि अल्लाह शहादत की मौत मैदान कारजार में भी दे देते, लेकिन अल्लाह ने कबूलियत ये फरमाई। अल्लाह ने नबी के मुसल्ले पर मस्जिद नबवी में फजर की नमाज पढ़ा रहे थे और आपकी शहादत हुई। वजाल कबरी फी वलदि हबीबिक, अल्लाह मेरी कब्र मेरे नबी के शहर में जन्नतुल बकी में बन जाती, दुआ तो कबूल हो जाती। लेकिन अल्लाह ने फरमाया मैंने तेरी जुमलों की वो कदर फरमाई है, फरमाया नबी के शहर में नहीं, नबी के कदमों में, रियाजुल जन्नह में, और नबी के कदमों में हजरत उमर की कब्र बना दी। उमा कदरुल्लाह हक का कदरी, अल्लाह ताला की सिफात में से एक सिफत है, वो बड़ा कदरदान है। लेकिन हम उस रब से अपना ताल्लुक तो मजबूत करें, वो इतना कदरदान है, हम अपने रब से, अपने रब से हमारा रिश्ता तो मजबूत करें। बिशर हाफी रहमतुल्लाह अलैह, आप सबने नाम सुना है, एक दौर था कि शराब और कबाब में चलने वाले बिशर हाफी शराबी है। एक दिन शराब पीते पीते रात में जा रहे थे और अचानक जब देखा कि एक रुका एक पाना छोटा सा पड़ा हुआ है जिसपे कुरान की आयत लिखी हुई थी, शराब के नशे में है, लेकिन अचानक इसको उठा लिया और देखा कि अल्लाह तेरे कलाम का एक आयत लिखी हुई है, फौरन इसको बोसा दिया, चूमा, इसको सर पर रखा और एक मुबारक अच्छी जगह पर जाकर इसको रख दिया। रात ही में अल्लाह ने दिल की पाया को पलट दिया और फरमाया बिशर हाफी, तूने मेरे कलाम के एक वरक को जमीन से सिर्फ कदमों से सर तक लिया है, मैं तेरे नाम को फर्श से लेकर अर्श तक उठाऊंगा। बड़ा कदरदान है, एक छोटे से अमल भी लिवजहिल्ला यानी अल्लाह की मोहब्बत में जब कर लेते हैं, मेरा रब इसको जाया नहीं करता। और अल्लाह से कैसा इश्क हो गया बिशर हाफी को, कितनी मोहब्बत हो गई, और वो रब कितना कदरदान है। जब भी जमीन पर चलते थे एक जमाने का शराबी, और एक दौर वो आया जमीन पर कभी सूज पहनकर भी नहीं चलते थे, चाहे इनका इनफिरादी अमल था लेकिन सूज पहनकर, कोई पूछता था कि आप सूज भी नहीं पहन रहे, फरमाए इसलिए कि ये अगर कोई बादशाह के फर्श बिछाए हुए पर जाए तो कोई सूज पहनकर चलता है, ये तो मेरे रब का बिछाया हुआ फर्श है जमीन दो। वल अर्द फर्श नाहा, कुरान में अल्लाह कहते जमीन मैंने फैलाई है, मेरे रब का बिछाया हुआ फर्श है, मैं के अर इसको मैं कैसे इसके ऊपर कदमों में सूज के साथ और चप्पल और जूटे के साथ चलो, जिंदगी में कभी चप्पल नहीं पहने इन्होंने। अल्लाह ने क्या कदर फरमाई, मेरे रब ने कदर क्या फरमाई, जिस दिन से बिशर हावी ने जमीन पर सूज पहने बगैर चलना शुरू कर दिया, जानवरों को अल्लाह ने हुक्म दिया आज के बाद इस रास्ते पर कोई जानवर पेशाब भी ना करे, पाखाना भी ना करे। जिस दिन बिशर हावी का इंतकाल हो गया, एक चरवाहा
जब अपने जानवर और गधे को लेकर जा रहा है, गधे ने रास्ते में पेशाब कर दिया, फौरन चीख मार कर ये कहा, शायद आज बिशर हाफी दुनिया से चला गया है। लोग मारने लगे कि अजीब बेवकूफ है। फरमाया, हां, जब से बिशर हाफी ने जमीन पर बगैर सूस के चलना शुरू किया है, तब से मेरे गधे ने कभी रास्ते में पेशाब नहीं किया। साइड पर जाकर पेशाब करता था, आज मेरा रास्ता, मेरा गधा रास्ते पर पेशाब कर रहा है। यकीन है कि बिशर हाफी दुनिया से चले गए। 10 मिनट में खबर आई कि बिशर हाफी दुनिया से चले गए। बड़ा कदरदान है उस रब से हमारा ताल्लुक तो मजबूत करे। वबा कदरुल्लाह हक कदरी। कभी हम एक अमल कर लेते खालिस लिवजहिल, हमें पता भी नहीं होता कि हमारे नामे आमाल में इस अमल की कितनी कदर है। लेकिन लिवजहिल्ला अमल करते को देखो। जुबेदा खातून, आप सबने नाम सुना है, बहुत बड़ी औरत, बड़ी नेक खातून है जुबेदा खातून, हारून रशीद की बीवी है। हारून रशीद 24 घंटे इनके घर में कुरान की तिलावत जारी रहे, खादिमाओं की शिफ्टें लगाई थी, 24 घंटे कुरान की तिलावत होती थी जुबेदा खातून के वहां। आज हमारा घर तो माफ करना, कुरान की तिलावत से भी खाली हो चुका है। हमारा घर जिक्रुल्लाह से खाली हो चुका है। बार हर एक आदमी शिकायत के, मौलाना मैं कमा रहा हूं, मेरी वाइफ कमा रही, बेटी कमा रही है, लेकिन घर में बरकत नहीं, घर में चैन नहीं है, घर में सुकून नहीं है, घर में मोहब्बत नहीं है। क्या वजह है कि मोहब्बत खत्म, घर में बरकत खत्म, घर में चैन खत्म, घर में सुकून खत्म। बल्कि कई लोग बेचारे कहते हैं, मौलाना ऐसा लगता है कि मैं घर से बाहर जाऊं तो अच्छा लगता है, घर में ऐसा लगता है कि मुझे कोई चीज काटने के लिए दौड़ रही है। इस सवाल का जवाब हर एक को है कि ये क्यों हो रहा है। हमारे घरों से ये चैन सुकून बरकतें मोहब्बतें क्यों खत्म हो चुकी है। ये हमारे बड़े बूढ़े बैठे हैं, शायद मेरी बात की तायीद करेंगे। एक दौर था मुसलमानों, बहुत लंबे जाने 20-25 साल पहले का, 15 साल पहले का दौर उठा लीजिए। तेरे घर में सुबह में कुरान की तिलावत से सुबह होती थी, तेरी रात घर में कुरान की तिलावत से होती थी, तेरे घर में कैसा सुकून था। फजर के बाद हमारे बड़े बूढ़े कुरान लेकर बैठ जाते थे, बाप भी कुरान कर रहा था, माँ भी कुरान पढ़ रही है, बेटे भी कुरान पढ़ रहे हैं। रात होती थी तो वालिद सुरे तबारक और वाकिया पढ़ते थे, हमारी बेटियां बैठकर सुरे वाकिया तबारक पढ़ती थी, कैसा सुकून था। एक कमाता था 20 खाते थे, एक कमाता था 20 घर में खाते थे, और किसी मोहब्बत थी। एक दस्तरखान पर 20-20 और 15 आदमी खाना खाते थे। हमारे बड़े बूढ़े तायीद करेंगे, 4 भाई 5 भाई, इनकी औलादे, इनकी औलादे, वालिदैन सब, लेकिन एक दूसरे के लिए जान देने के लिए तैयार थे। ऐसी मोहब्बत थी, ऐसा न दिल में कीना, न बुग्ज, न हसद, न मेल कुचैल, दिल साफ थे। और इसकी बुनियाद पर अल्लाह ने ऐसी बरकती दी थी, ऐसी मोहब्बती दी थी कि एक खेत से खाना आता था और 20-20 आदमी खाते थे। और कैसी मोहब्बतें थी, कैसी बरकतें थी घर में, कैसा सुकून था। आज माफ करना, हस्बैंड वाइफ 2 आदमी घर में रह रहे, हस्बैंड वाइफ 2 आदमी, और रोजाना के डिवोर्स हो रहे हैं, तलाकों के मसाइल है, 2 आदमी रह रहे हैं, आपस में जोड़ नहीं, आपस में मोहब्बत नहीं, रोजमर्रा के डिवोर्स के मसाइल, 2 आदमियों में मोहब्बत नहीं। कभी तो हम इसका इलाज तलाश करें कि इसका इलाज क्या है। हमारे घरों से ये मोहब्बतें, ये सुकून, ये चैन, ये बरकतें कहां खत्म हो गई। हालांकि उस वक्त ये माल दौलत की वो फरावानी नहीं थी, एक सालन खाते थे लेकिन बड़ी मोहब्बत से खाकर रोटी के साथ उठ जाते थे। आज 10 सालन पड़े हुए हैं, आज दस्तरखान पर 10 नेमतें हैं, लेकिन खुदा पाक की कसम, वो एक सालन में जो लज्जतें थी, आज 10 नेमतें होने के बावजूद भी वो लज्जतों को अल्लाह ने छीन लिया है, वो लज्जतें खत्म हो गई। हमें तलाश इस पर करना है कि ये चीजें कहां चली गई। वजह सिर्फ ये है, मानो या ना मानो, वो हमारे घर जिसमें सुबह और रात जिक्रुल्लाह होते थे, कुरान की तिलावतें होती थी, तालीम के हलके होते थे, उसकी बुनियाद पर अल्लाह फरिश्तों को रहमतें लेकर भेजता था, आपस में जोड़ था, मोहब्बत थी, बरकत थी। छोटा सा कमाते थे लेकिन बहुत बरकतें अल्लाह ने दी थी। आज 5 आदमी कमा रहे हैं लेकिन अल्लाह ने बरकतों को, चैन को, सुकून को और उसे खत्म कर दिया है। बहुत जरूरत है कि हम इस बात की तरफ आ जाइए, आज भी जरूरत है
क्या वो बच्चों की तरबियत का सिलसिला, अभी मैंने किसी जगह पर सुनाया, एक दौर था मुसलमानों, हम अपने बच्चों की कैसी तरबियत, कि मेरा बच्चा, आप जानते हैं कि मेरा बच्चा रात में सोता था तो हम सहाबा के वाकियात सुनाते थे, कभी ताबीन के वाकियात सुनाते थे सोते सोते, कभी कभी हम औलिया अल्लाह के वाकियात सुनाते थे, हम बच्चों को सुलाते सुलाते, भाई था कि नहीं हमारे घर में ये माहौल, एक दौर था, इसकी बुनियाद पर हमारे घर घर से वली और कुतुब और अब्दाल पैदा होते थे। आज मेरा बच्चा सोता है माफ करना, अब सबका हाल यह है, एक मुजाकरे के तौर पर मेरा बच्चा रात में सोता है, इसको दुआ की तौफीक भी नहीं हो रही, बगैर दुआ के सो रहा है, इसकी रात कैसे गुजर जाती होगी, क्या वालिदैन इसके जिम्मेदार नहीं है, मेरा बेटा रात में, कितने वाली कहते हैं मेरा बेटा रात में सोता है, फोन देखते देखते सोता है, इसका सीने में फोन पड़ा हुआ होता है और सुबह में उठता है तो बाप उसके सीने से फोन उठाता है, इसी हाल में न दुआ, न अल्लाह का नाम, न अल्लाह की यादें, और मेरा बेटा रात भर इस तौर पर सो रहा है, मेरे मासूम को कभी मैंने ये नहीं सुखाया कि इस्लामी शायर क्या है, इसको इस्लामी तालीम सिखाता, इसको इस्लामी तरीका सिखाता, इसको सोते सोते दुआएं पढ़ते हुए सिखाता, जब उठते तो दुआएं पढ़ते हुए उठाता, तेरे घर में अगर इस्लामी तालीम का माहौल जिंदा होगा, यकीन के साथ कहता हूं हमारी पैदा होने वाली औलादे हमारी आंखों टिटंदक बनेगी। खाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह, वो माई भी थी उस दौर में, मुझे गुज़िश्ता कल ही किसी ने पूछा कि मौलाना मेरी वाइफ प्रेग्नेंट है तो इसके लिए कोई वजीफा, मैंने कहा कुरान की तिलावत कसरत से पढ़ो, मैंने कहा क्या वजीफा, आने वाला बच्चा ये असरात लेकर आएगा, मां की जिंदगी में जैसे आमाल और किरदार हो गए, आने वाली औलाद तो वो किरदार लेकर आएगी, चाहे मां के पेट में है। मैंने कहा कि आपने नहीं सुना, ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह, हालांकि बहुत बड़े आमिर शेख अब्दुल शेख मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी के मुरीदों में से हैं, हम नशीनों में से हैं, लेकिन जब मां इसको उस्ताद के पास बगदादी कायदा पढ़ाने के लिए ले जा रही है और जब पढ़ना शुरू किया, ख्वाजा बख्तियार काकी ने उस्ताद को कहा कि बगदादी कायदा पढ़ा रहे, मुझे तो 15 पारे कुरान के याद है, और 15 पारे ख्वाजा बख्तियार काकी ने, 2-3 साल की उम्र है, उस्ताद को जुबानी सुना रहे हैं, मां ने कहा शायद ये असर है, ये पेट में था, रोजाना में 15 पारे कुरान की तिलावत करती थी, जिसकी बुनियाद पर पैदा होने वाला बच्चा मां के पेट से 15 पारों का हाफिज बनकर आया है। ये सुकून की जिंदगियां थी, और इसका फायदा क्या हुआ, ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह, फायदा ये बरकत आप देखिए, एक मां की बरकतें, लेकिन ये नस्लों तक चलती है। ख्वाजा शमशुद्दीन अल्तमस रहमतुल्लाह अलैह, वो हिंदुस्तान का वो बादशाह, के हिंदुस्तान की हुकूमत उस वक्त बांग्लादेश और न मालूम कहां कहां तक फैली हुई थी, इस छोटी हुकूमत अभी जो है वो नहीं, उससे भी ज्यादा, वो शमशुद्दीन अल्तमस हिंदुस्तान का बादशाह है, और ख्वाजा बख्तियार काकी से ताल्लुक कायम किए हुए हैं, और उसके बाद जिस दिन ख्वाजा बख्तियार का इंतकाल हुआ तो जनाजा रखा हुआ है, ऐलान हो रहा है, ख्वाजा साहब की वसीयत थी कि जिसकी असर से पहले की सुन्नत कभी कजा न हुई हो, जिसकी तहज्जुद कभी फौत न हुई हो, जिसकी तकबीर उला कभी फौत न हुई हो, और जिसने कभी भी किसी औरत पर बदनजरी रखी हो, वो मेरी नमाज जनाजा पढ़ा है, बड़ा सन्नाटा छाया हुआ है। उस वक्त हिंदुस्तान का बादशाह सुल्तान शमशुद्दीन अल्तमस आगे बढ़ा, आपके शेख के कब्र, आपके शेख की बॉडी को और जो पड़ा हुआ था उसको रोते हुए ये कहने लगा, हजरत आप तो चले गए और मेरा रास फाश करके गए, और मजमे में ऐलान किया ये चारों सिफात मेरे अंदर मौजूद है, और ये बरकत ख्वाजा बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की, अब अंदाजा लगाए, और आपसे कितने लोगों को एक मां की बरकत कि मां के पेट से ख्वाजा बख्तियार काकी, वो मां के पेट से वली बनकर आए, और इस वलीयत का फायदा इतना हुआ कि नस्लों तक चला है इसका, बड़े बड़े बादशाह आपके हाथ पर मुरीद हुए, बड़े बड़े बादशाहों ने अपनी जिंदगियां में तब्दीली पैदा कर ली। तो मैं ये कह रहा था कि जुबेदा खातून, अल्लाह अपने आमाल का कितना कदरदान है, जुबेदा खातून का इंतकाल हुआ तो इंतकाल के बाद बड़े जमाने के कुतुब ने ख्वाब में देखा और कहा, जुबेदा शायद तूने एक नहर बनाई थी,
ताइब से लेकर अरफात तक पानी की हाजियों के लिए अल्लाह ने इस पर बख्शीश फरमा दी होगी। तो फरमाया जुबेदा खातून ने कहा वहम तो लेकर ही लेकर गई थी कि जुबेदा की इसी नहर जुबेदा पर बख्शीश हो जाएगी, लेकिन नहर जुबेदा का मामला अल्लाह के पास आया तो अल्लाह ने फरमाया जुबेदा ये तो तूने गवर्नमेंट के पैसों से बनवाई थी, फरमाया लेकिन एक अमल तेरा मेरे नजदीक इतना मकबूल है, एक अमल इतना मकबूल है जुबेदा कि इस अमल पर मैं तेरी बख्शीश कर रहा हूं, और फरमाया दूसरा कोई अमल ना होता तो भी इसी अमल पर मैं तेरी बख्शीश कर देता। जुबेदा खातून ताज्जुब कर रही है वो कौन सा अमल है। कहा एक दिन तो अपनी फ्रेंडों के साथ पार्टी में थी, पार्टी हो रही थी फ्रेंडों के साथ, फरमाया और तेरा दुपट्टा जो है, हालांकि सब लेडीजें थी कोई जेंट्स नहीं था, फरमाया तेरा दुपट्टा सर से नीचे खाने में उतर गया था, अचानक जब अजान की आवाज तेरे कान में पड़ी अल्लाह अकबर, तूने फौरन जल्दी जल्दी अपने हाथ धो लिए, खाना छोड़ दिया उस वक्त और जल्दी से दुपट्टा डाल लिया अपने सर पर कि मेरे बाल खुले हुए हो और अल्लाह तेरा नाम पढ़ा जा रहा है। फरमाया जुबेदा ये अमल मेरे नजदीक इतना मकबूल था, इतना मकबूल था, इसी अमल पर तेरी बख्शीश का फैसला कर रहा हूं। आज पता चलता है कि कितनी बड़ी चीज थी। आज तो बाल खुला रखना, माफ करना, हमारी मां बहनें इसको कोई गुनाह भी नहीं समझ रही कि ये भी कोई बुरा काम हो रहा है। जुबेदा खातून के हालात में लिखा है कि एक मर्तबा अचानक एक गुलाम आ गया और इनके बालों पर नजर पड़ गई जो पीछे के बाल थे जुबेदा खातून के, इतने बाल उसी वक्त काट दिए कि आज तक इन बालों पर किसी गैर महरम की निगाह नहीं पड़ी थी, आज गैर महरम की निगाह पड़ी है, फौरन जुबेदा खातून ने इतने बाल काट दिए थे। मालूम भी होता है कि वमा कदरुल्लाह हक कदरी, मेरा रब मेरा और आपका कोई अमल जाया नहीं करता, लेकिन उस रब से ताल्लुक तो हम मजबूत करके बताएं, उस रब से हमारा कॉन्टेक्ट तो मजबूत करें। अभी मैंने कहा ये सारे हालात का हल ये है मन कान लिल्लाह कान अल्लाह ला, उस रब से ताल्लुक मजबूत कर लो अल्लाह तुम्हारा कान बन जाएगा, वो जबान बन जाएगा। हदीस कुदसी में मेरे बंदे में तेरी आंख बन जाऊंगा, लेकिन तू मेरा बनके तो बतला, फिर दुनिया की हुकूमतें तेरे कदमों में होगी। मुसलमान आज तेरी पोजीशन दुनिया में एक पानी पर बहने वाले टिंके की तरह हो गई है, क्यों तेरी पोजीशन कमजोर हो गई है? क्या तूने हजरत सहाबा ताबीन तबे ताबीन अतबाए ताबीन का दौर अब तक नहीं पढ़ा, उनकी तारीख नहीं पढ़ी? हालांकि उनके पास माल नहीं था, असबाब नहीं थे, वसाइल नहीं थे, मालो दौलत नहीं थी, लेकिन अल्लाह से रिश्ता इतना मजबूत था, इतना मजबूत था, कहीं जंगलों में चले गए, कहीं समंदरों में घोड़े डाल दिए, समंदर इनका गुलाम था, जानवर के जंगल इनके गुलाम थे। अब सहाबा की तारीख तो उठाकर देखिए, जिन्होंने अल्लाह से अपना रिश्ता मजबूत किया, जहां चले गए वही वही थे। हजरत सफीना रजी अल्लाह तआला अन्हु, बार बार आपने रिवायत पढ़ी, जंगल में है और रास्ता भटक गए, काफिला चला गया, हजरत सफीना रजी अल्लाह तआला अन्हु जलीलुल कद्र सहाबी अकेले हैं, अकेले हैं, यहां तक कि अचानक देखा सामने से शेर आ रहा है, शेर आ रहा है। भाई मैं और आप होता तो शायद हमारा क्या हाल होता कि शेर आता हुआ देखकर शायद हमें अटैक आ जाता कि शेर सामने से आया है। लेकिन एक बात याद रखे, जिस दिन अल्लाह का खौफ हमारे दिलों में पैदा हो जाएगा, मखलूक का कोई खौफ दिल में नहीं होगा। अल्लाह का खौफ पैदा होगा, मखलूक का कोई डर नहीं। सफीना रजी अल्लाह तआला अन्हु सामने जा रहे हैं और शेर से कह रहे हैं कि शेर तू जानता है कि मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह का गुलाम हूं, वो गुलामी तो बनाकर बतलाइए हम, मैं गुलाम हूं मोहम्मद रसूलुल्लाह का और मैं रास्ता भटक गया हूं। रिवायतों में आता है कि शेर दूब हिलाता हुआ आगे चल रहा है, हजरत सफीना पीछे चल रहे, पूरे जंगल में हिफाजत के साथ हजरत सफीना को काफले के साथ मिलाकर शेर वापस हो गया। और हजरत सफीना फरमाते हैं पूरे जंगल में शेर मेरी हिफाजत के साथ मुझे अपने काफले के साथ मिला दिया। हजरत साहब एक दिन जिस वक्त अफ्रीका के जंगलों में गए, आज भी आप जानते हैं मुल्कों को फतह करते करते, लेकिन वहां छावनी बनाने की जगह कोई नहीं थी कि अपना बेज कहां रखे, यहां तक कि कोई बेज रखने की जगह नहीं है। तो एक सहाबी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा ये जंगल तो है अफ्रीका का, वहां अपना बेज बना दे। तो लोग जो उनके मुखालिफिन थे कहने लगे कि सहाबा को अपने इस्लाम पर, अपने ईमान पर, नबी की गुलामी पर कई गुरूर पैदा हो चुका है कि अपना बेज और अपनी छावनी बनाना चाहते हैं जंगल में, क्याम क्याम करेंगे और यहां हमारे मशवरे होंगे। साहब चले गए जंगल में, छ
छावनी वो कोई गुरूर नहीं था, मन कान लिल्लाह कान अल्लाह ला। यहां तक कि जय जंगल में जंगल के एक टीले पर चढ़कर एक सहाबी ने जंगल के जानवरों से ऐलान किया, फरमाया कि नबी के गुलाम यहां अपना बेज और अपनी छावनी बनाना चाहते हैं, तुम छोड़ दो इस जंगल को, कहीं और चले जाओ, तुम्हारे पास बहुत जगह है। खुदा रिवायतों में आता है शेर अपने बच्चों को लेकर, हाथी अपने बच्चों को लेकर, चीता अपने बच्चों को लेकर इस तौर पर भाग रहा है कि वो बिजली की आवाज थी, कि बिजली के कड़क की आवाज थी, थोड़ी देर में सारा जंगल खाली हो गया। साहबा ने वहां अपना बेस बनाया, अपनी छावनी बनाई, मन कान लिल्लाह कान अल्लाह ला। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में एक आदमी हजरत उमर का पक्का मुखालिफ, एक ईसाई था, पक्का मुखालिफ भी हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का। प्लान बनाना था कि कैसे हजरत उमर को कत्ल कर दूं, प्लान बना रहा था। एक दिन कहा कि हजरत उमर फलाने दरख्त के नीचे, बुरा मदीने का दौरा करते करते कैलूला करते हैं दोपहर में, थोड़ी देर सो जाते हैं, मैं उसी दरख्त पर तलवार लेकर चढ़ जाऊं, उमर सो जाए तो उमर का काम आज पूरा कर दो। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर, यहां तक के घूमते घूमते दोपहर में इसी दरख्त के पास आए और हजरत उमर आराम कर रहे हैं। ये ईसाई जो है पहले से चढ़ चुका था तलवार लेकर हजरत उमर को कत्ल करने के लिए। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु सो गए थोड़ी देर, वो अचानक ट्राई कर रहा था कि अब मैं नीचे जाऊं और हजरत उमर का काम पूरा कर दूं, और नीचे उतरने की ट्राई कर रहे, सामने से शेर आता हुआ देखा कि सामने से शेर आ रहा है। वो घबरा गया कि ये तो शेर आ रहे, चलो मेरा, मैं एक उमर का काम नहीं पूरा किया, ये शेर ही काम पूरा कर देगा। लेकिन वो देख रहा है कि शेर करीब आकर बैठ गया और हजरत उमर सोए थे, इनके जो टलवे जो है नी पैर के, वो शेर जो है आहिस्ता आहिस्ता इनके तलवों को चाट रहा है ताकि हजरत उमर को आराम मिले और अच्छी नींद थोड़ी देर सो जाए। ये तो रात भर भी उम्मत के लिए दौड़ने वाला है और दिन भर भी दौड़ने वाला। ये ताज्जुब कर रहा ईसाई कि हजरत उमर के तलवे चाट रहा है ये शेर और हजरत उमर आराम कर रहे हैं। हजरत उमर के उठने का टाइम आया, शेर जहां से आया था वापस चला गया। ये ईसाई नीचे उतरा, हजरत उमर को बोसा दिया और चूम कर कहने लगा, उमर उमर बहुत बुरे इरादे से आया था, मैं तो तुम्हें कत्ल करने के इरादे से आया था, लेकिन मैंने देखा कि शेर आया, तुम्हारी हिफाजत के लिए अल्लाह ने इंतजाम किया, वो तुम्हारे तलवों को चाट रहा था, मुझे यकीन हो गया कि अगर तू जिस दीन पर ईमान लाया वो सच्चा है, तेरा नबी भी सच्चा है, तेरे नबी का कुरान भी सच्चा है, आज मुझे यकीन हो गया, उमर देर न हो, मुझे कलमा पढ़ा दे। हजरत उमर ने कलमा पढ़ाया, जो कत्ल करने आया है उमर, मेरा रब आसमानों से हजरत उमर की हिफाजत का इंतजाम कर रहा है, वो भी जंगल के जानवरों के जरिए से। हमें ये रिवायतें सुनकर यकीन आता है, मन कान लिल्लाह कान अल्लाह ला। लोगों, जो अल्लाह का हो जाएगा अल्लाह उसका हो जाएगा। वो इतना कदरदान है, अपनी आखिरी बात पर बात बुरी कर दो, वो इतना कदरदान है, मेरा और आपका कोई अमल जाया नहीं करता, दुनिया कदर करे कि न करे, लेकिन उस रब से मेरा और आपका रिश्ता तो मजबूत करे, ताल्लुक तो मजबूत करे। हमारे बड़े बूढ़े बात मरतबा अल्लाह से कोई चीज लेनी होती थी तो क्या कहते थे, वो अल्लाह की लड़ी ने ले लेवाएंगे। हमारे बाद लोग कहते कि देखो कैसी बातें कर रहे हैं, तो मैं कहता था कि ये अल्लाह से ताल्लुक मजबूत होने की दलील है। हमारे दोस्त से हम कहते ढाया थे लड़ी ने ले लिया वस्तु, ये अल्लाह से रिश्ता मजबूत था। जमीन पर बोलते थे अल्लाह मेरे घर के हालात मसाइब परेशानियां। मैं भी कहता हूं कि आप उस रब को राजी करने वाले आमाल करें, फिर देखिए जिंदगियों में कैसी तब्दील आती है। कोई नेमत नहीं होगी, कोई मालो दौलत नहीं होगा, लेकिन तुम सुकून से तुम्हारा घर तुम्हारी चीजें अल्लाह बरकतों और सुकून से भर देंगे। शर्त यह है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, इस पर आ जाए तो सही। हमें शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक मर्तबा मैं एक बड़े बहुत बड़े शेख सादी जिनकी किताबें हमारे दारुल उलूम में पढ़ाई जा रही है, मैं एक मर्तबा एक बहुत बड़े कुतुब के बाप में पता चला, बहुत बड़े वलीउल्लाह है, मैं इनकी मुलाकात के लिए गया। जब मुलाकात के लिए गया तो मुझे पता चला कि वो तो जंगल में है। जब जंगल से वापस आ रहे थे मैंने उनका बाहर जाकर इस्तकबाल किया, मैं तो बड़ा ताज्जुब में पड़ गया कि वो शेर पर सवार होकर आ रहे। मैं जब करीब गया तो
तो कहने लगा, सादी तुझे ताज्जुब हो रहा है कि मैं शेर पर सवार होकर आ रहा हूं? हजरत बात तो ताज्जुब की है, बात तो ताज्जुब की है। फरमाया हजरत सादी दिल के कानों से सुन ले सादी और उम्मत को मेरा यह पैगाम पहुंचा दे, जिस वक्त यह उम्मत अतीउल्लाह व अतीउर रसूल अल्लाह की इताअत पर आ जाएगी, रसूलुल्लाह की इताअत पर आ जाएगी, जंगल के शेर और चीते बल्कि दुनिया के सारे लोगों को अल्लाह तुम्हारे कदमों में डालेगा और तुम्हारे गुलाम बनाएगा। इसलिए कि इंसान तेरे लिए तो दुनिया की सारी मखलूकात अल्लाह ने पैदा की है, लेकिन तू तो इस रब को राजी कर ले, तो उस रब को साथ तेरा ताल्लुक तो मजबूत कर ले। आप जानते हैं कि कोई आदमी जब कोई जानवर पालता है नहीं, चाहे शेर हो कीता, और जो इसको खिलाता है, आपने देखा होगा जंगल के अंदर भी जो खिलाने जाता है वो मुंह में भी हाथ डाल देता है शेर के चीते के, तो भी उसको खाता नहीं ये चिरशीता, इसलिए कि वो भी जानता है कि मुझे खिला रहा है। वो एक जानवर जब अपने खिलाने वाले मालिक को जब वो नहीं भूलता है, और हम अपने मालिक को भूल गए हैं, हमने अपने मालिक से रिश्ता कमजोर कर दिया, अपने उस रब से कहा। आज कितनी मुबारक रातें हैं, अभी आप जानते हैं कितनी मुबारक रातें, अगर इन रातों का पता चल जाए नहीं, मैं कहता हूं कि शायद कोई दिन ऐसा ना हो जाए कि दो चार रकात पढ़ के उस रब को राजी करने वाले आमाल, कोई दिन और कोई रात ना गुजरे जब वो आसमां समाई दुनिया पर सही हदीसों में जब वो ऐलान करते, मेरे बंदे तुझे कोई मुसीबत है, तुझे कोई प्रॉब्लम है, तुझे कोई परेशानी है, तो कोई हालात में है, अल्लाह जब पुकार रहा है, मेरे बंदे मेरे पास आ जानी, मैं तेरी परेशानी प्रॉब्लम परेशानी हालात खत्म कर दूंगा। जब वो समय दुनिया पर आया है और मेरी रातें गफलत में गुजर रही है, दो चार रकात पढ़ के उस रब के पास रमजान की रातें कदर करो, तो हर रात लैलतुल कदर है, दो चार रकातें पढ़कर उस रब को राजी तो करो, और मुझे और आपको नहीं झुटकारेगा। हजरत उमर के जमाने में एक ताबी थे, हजरत उमर के जमाने में यहां तक कि पूरी जिंदगी शबाब में गुजरी, गानों में गुजरी, गाना गाते थे, हजारों का मजमा गाना सुनने आता था, लेकिन अब बुढ़ापा आया, कोई गाना मुंह में दांत नहीं रहे, पेट में आंत नहीं रही, अब कोई देखने भी नहीं आ रहा है, माल भी चला गया, दौलत भी चली गई, अब लोगों के पास खाना मांग रहा है, एक दिन दिया, किसी ने दो दिन दिया, किसी ने तीन दिन दिया, किसी ने चार दिन दिया, खत्म हो गया था। यहां तक कि एक दिन बहुत टेंशन में आकर जन्नतुल बकी में चले गए, रोते रहे और रोते रहे, अल्लाह जिस वक्त जवानी थी हजारों लोग मेरा गाना सुनने आते थे, हजारों लोग मुझे चूमते थे, आज दांत नहीं रहे, कोई देखने वाला नहीं, कोई खिलाने वाला नहीं, कोई दो पैसे देने वाला नहीं, अल्लाह आज तो मेरा हाल ये हो गया कि मैं हो और तू हो, रोते हुए कह रहा है। यहां तक के थोड़ी देर के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अमीरुल मोमिनीन है, जन्नतुल बकी में पहुंचे और देखकर उस तो घबरा गया कि हजरत उमर शायद मुझे मार ना दे, तू यहां क्या कर रहा है? हजरत उमर करीब में जाकर खाना लेकर आए, भाई मैं तेरे लिए खाना लेकर आया हूं, पहले खाना खा ले। वो कहने लगा कि उमर आप अमीरुल मोमिनीन खाना लेकर आए? कहा कि मैं दोपहर में कैलूला कर रहा था, मेरे रब ने मुझे पैगाम दिया, मेरा एक दोस्त जन्नतुल बकी में भूखा है, उमर तू पहले इसको खाना खिला दे, मेरा एक दोस्त जन्नतुल बकी में भूखा है, अब अंदाजा लगाए उसको पहले खाना खिला दे। जब खाना खा लिया और उसके बाद उमर की गोद में सर रखकर कहा, अल्लाह जिंदगी पर तेरी नाफरमानी की, आज थोड़ी देर मैंने तुझे राजी किया, तू राजी हो गया, मैंने तो अपनी जिंदगी तेरी नाफरमानियों में गुजारी है। फौरन कहा, अल्लाह मैं तेरी मुलाकात के लिए आना चाहता हूं। हजरत उमर ही की गोद में जन्नतुल बकी में आखिरी सांस भर लिए। उस रब को राजी करने की फिक्र तो हम करें। मैंने आयत पढ़ी थी इसी पर अपनी, वमा कदरुल्लाह हक कदरी इन्नल्लाह बिन्नास लरऊफुर रहीम, वो बड़ा शफीक है बड़ा मेहरबान है। अल्लाह ताला हम सबको अपने रब से हमारा रिश्ता सही करने की तौफीक अता फरमाए। सुबहानल्लाह व बिहम्दिह, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुक व नतूबु इलैक। اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ولانا محمد كما تحب وترضى بعدد ما تحب وترضى يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله هم تیرے گنہگار بندے ہیں खताकार है सियाकार है बदकार भी है बदामल भी है अल्लाह जिंदगी भर तेरी नेमतें खाते रहे ते
तेरी डाफरबादी करते रहे। अल्लाह तूने नेमतों के ढेर लगा दिए हैं, हमने गुनाहों के ढेर लगाए हैं। ए अल्लाह यकीनन तू नाराज हो चुका है, हालात बतला रहे हैं। मौला हमें माफ कर दे, माफ कर दे, तेरे अलावा कौन है हमें माफ करने वाला। जब बंदा तुझसे यूं कहता है कि अल्लाह कौन है तेरे अलावा माफ करने वाला, अल्लाह तो फरिश्तों को गवाह बनाकर यूं कहता है, मेरे फरिश्तों तुम गवाह रहो, मेरा बंदा यूं कहता है कि अल्लाह तेरे अलावा कौन है माफ करने वाला। मेरे बंदो, मेरे फरिश्तों, मैंने इन सब बंदों को माफ कर दिया। अल्लाह ये मजमा भी इफ्तार का टाइम है, तेरा नबी फरमाता है इफ्तार के वक्त तो दुआओं को रद्द नहीं करता। अल्लाह ये मजमा इफ्तारी के वक्त रोजेदारों का और साइमीन का मजमा तेरे पास आया है। ए अल्लाह हम सब के गुनाहों को भी माफ कर दे, मौला माफ कर दे, मौला माफ कर दे, मौला माफ कर दे। तू राजी हो जा, तू राजी हो जा, तू राजी हो जा, अपने रजा का परवाना दे दे, अपने रजा का परवाना दे दे। अल्लाह हमारी परेशानियों और मुश्किलातों को खत्म फरमा। ये अल्लाह हम में, हमारे वालिदैन, हमारे भाई बहनों में, अहलो याल में, रिश्तेदारों में, ये अल्लाह मुतालिकीन मुहिब्बीन में, अल्लाह इस मजमे में, अल्लाह इस मजमे में, अल्लाह इस शहर में, उम्मत में जो भी बीमार है, मेरे मालिक, मेरे मालिक तेरे अलावा कौन शाफी है, कौन शाफी है, अल्लाह कौन शाफी है, अल्लाह तू ही शाफी है, तू ही शाफी है। अल्लाह सारी उम्मत के बीमारों को शिफा अता फरमा, इस मजमे के बीमारों को शिफा अता फरमा दे, शिफा अता फरमा दे। अल्लाह सारी उम्मत के मरहूमीन की मगफिरत फरमा दे। अल्लाह इनके कब्रों को नूर से मुनव्वर फरमा, अल्लाह इनके दर्जात को बुलंद फरमा, अल्लाह इनको जन्नतुल फिरदौस में आला इल्लीयीन में मकाम अता फरमा। ए अल्लाह ये मजमा तुझसे आज सवाल कर रहा है, बड़ा मुबारक टाइम है, हमारा भी दुनिया से जाने का वक्त आ जावे। मेरे रब ईमान की हालत में बुला लेना, कलमे के साथ बुला लेना। ए अल्लाह जबान पर कलिमा जारी हो, तेरे पाक कलाम की तिलावत जारी हो, अल्लाह जुमा का दीन हो, अल्लाह काबा के चक्कर लगा रहे हो, अल्लाह रियाजुल जन्नत में तेरे नबी के पड़ोस में सोए हुए हो और हम सब की मौत का वक्त आ जावे। अल्लाह हमें ऐसी मौत अता फरमा, अल्लाह बुरी मौत से बचा, अल्लाह अचानक वाली मौत से बचा, अल्लाह कुत्तों और बिल्लों वाली मौत से हमें बचा। अल्लाह खात्मा बिल खैर हम सब का अता फरमा दे। अल्लाह जो मकरूज है इनके कर्जों की अदायगी के लिए गैब से शक्लें पैदा फरमा। ए अल्लाह बे औलादों का औलाद अता फरमा, बे मकानों को मकान अता फरमा, बे सहाराओं का तू सहारा बन जा। ए अल्लाह, ए अल्लाह जो बे औलाद है औलाद अता फरमा, जिनको दी है तूने औलाद अपने शान रुबूबियत से हमारी औलादों की तरबियत फरमा दे, आंखों की ठंडक बना दे, अल्लाह दिलों का सुरूर बना दे हमारी औलादों को। ए अल्लाह जिनकी औलादे जवानी की उम्र पर पहुंच चुकी है, ए अल्लाह, ए अल्लाह ये बाप रात को सोता है, मां सोती है, इसको एक झोंका नींद का नहीं आता, अपने जवान बेटी और बेटी की फिक्र लेकर सोई है। मेरे मालिक तेरे खजाने में कोई कमी नहीं है, तू अपने खजाने गैब से इन जवान बेटों और बेटियों का शादियों का बेहतर से बेहतर निजाम बना दे। अल्लाह बेहतर निजाम बना दे, अल्लाह बेहतर निजाम बना दे, जेलों में महबूस रहाई दे, मुकदमात में माखूज है बड़ी फरमा। अल्लाह जो जिस मुसीबत में गिरफ्तार है कोई नहीं जानता, तू तो जानता है, तू तो जानता है। अल्लाह ये सब बैठे हुए हैं, बड़ा मुबारक टाइम है। अल्लाह हमारी मुसीबतों को कोई नहीं जानता, तू जानता है, दिलों का भेद तू जानता है। हमारी मुसीबतों को ख़त्म फरमा, हमारे हालात को ख़त्म फरमा, हमारे हालात को ख़त्म फरमा, हमारे घरों की बेचैनियाँ ख़त्म फरमा, बेसुकूनियाँ ख़त्म फरमा, इख्तिलाफ ख़त्म फरमा। मेरे रब मोहब्बतें पैदा करा, तू वदूद है, तू दिलों का मालिक है, तू दिलों का मालिक है, तू वजूद है। जहाँ नफरतें हैं मोहब्बतें डाल दे अल्लाह, मोहब्बतें डाल दे अल्लाह, मोहब्बतें डाल दे अल्लाह, और नफरतों को ख़त्म फरमा दे। हमारे घरों से लड़ाइयों और झगड़ों और फितनों फसाद को ख़त्म फरमा। अल्लाह तेरी तरफ से बरकतों के और रहमतों के और मोहब्बतों के अल्लाह फैसले फरमा दे। हमारे घरों की बेचैनियाँ ख़त्म फरमा। ये अल्लाह तो अपने रहम का मामला फरमा दे, अल्लाह तो रहम का मामला फरमा दे, मेरे रब तो रहम का मामला फरमा दे। ये अल्लाह हम सब की दुआओं को कबूल कर ले। ये मजमा तेरे दर का सवाली है, अल्लाह ये मजमा तेरे दर का सवाली है। तो कुरान में भी तो फरमाता है मोहम्मद साइल फला तनहर, सवाली तुम्हारे दर पर आ जावे इसको दुत्कार कर मत निकालना। अल्लाह
ये मजमा भी तो रोजेदार का तेरे दर का सवाल ही है, तेरे दर का सवाल ही है। अल्लाह उठे हुए हाथों को मायूस न लौटा, हमारी दुआओं को महज अपने फजल करम से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके तोफ़ैल में इस मजलिस की मुखलिसीन की आमीनों के तोफ़ैल कबूल फरमा ले। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्की मोहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिक।